नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और शानदार वीडियो में। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं कुछ बेहतरीन कॉमेडी साउंड इफेक्ट्स जो आपकी वीडियो, रील्स और शॉर्ट्स को और भी ज्यादा मजेदार बना सकते हैं। अगर आप कंटेंट क्रिएटर हैं या अपनी वीडियो में फनी टच जोड़ना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं। अबे साले। A few moments later. अरे बाप रे। क्या? ये क्या बक रहे हो मादरचोद? No, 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 no. मतलब ये जो फिर वही बात आ जाएगी, जो गरीब हो ना आदमी, यो साला अपनी आदत से गरीब हो। आयो रे माँ। मैं तारी को पाई पीछो पीछो माता। मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था। नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है। बेटी चोद के तारे पिछवाड़े में तो धो लिकट जाएगा। कभी बहम पाल रहे हो बेटा? रोला जमाना है लोंडो में, रोला क्रेज दबदबा। रोम रोम भाइयों। टुन टुन टाडाउ टुन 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 टाडाउ टुन टुन।